गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो मैं आई हूँ अपनी छत पर मॉर्निंग वॉक करने के लिए और अभी सुबह का 5:30 बज रहा है और आप देख सकते हैं आज का मौसम कितना अच्छा है, कितना सुनहरा है और ये सारी पक्षी की आवाज़ें, ये अपनी आवाज़ में जब बातें करते हैं इतना मधुर लगता है गाइस कि क्या ही बताऊँ। और ये ठंडी हवा इतना अच्छा लग रहा है गाइस कि क्या ही बताऊँ मैं। वो एसी में कहाँ बात है जो ये प्राकृतिक की हवा में है। इतना मज़ा आ रहा है ना मॉर्निंग वॉक करने में। मुझे तो लगता है 2-3 घंटा यहीं पर रह जाऊँ, ऊपर क्या करूँ, जाना पड़ेगा नीचे और नाश्ता बनाना पड़ेगा क्योंकि वर्मा जी तो ऑफिस जाएंगे ही। बच्चे की वैकेशन चल रही है मगर वर्मा जी की नहीं चल रही है तो मुझे जाना पड़ेगा।